दोस्तों, ये फ्रेंड्स गर्मियों की छुट्टियों में अपने पास के शहर में आए तभी वह बीच पर घूमने आते हैं। लेकिन यह तीनों दोस्त मिलकर अपने फ्रेंड को डराना चाहते हैं। इसकी वजह से ये हो दोस्त उस लड़की के पैरों को रेत के नीचे छुपा देते और ऊपर से नकली पैर लगा देते और ऊपर से अच्छे से ढक देते क्योंकि उस लड़की को पता नहीं चलना चाहिए। यह सब हो जाने के बाद वह दोस्त अपने फ्रेंड को वहां पर बुलाते और वह बोलता है इसको पैरों में बहुत ही दर्द हो रहा है। तभी वह लड़की वहां पर आकर उसे देखने लगती है और धीरे से उसके पैर को दबाने लगती है। लेकिन आगे उस लड़की के साथ क्या हुआ वह देखने से पहले हमारे बचपन से ध्यान रखने वाले माँ बाप के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर बनता है और कमेंट सेक्शन में उनके लिए यह इमोजी जरूर भेज देना। तभी वह उसे लड़की के पैरों को ऊपर की तरफ करने जाती है। वैसे ही उसे लड़की के पैरों के दो हिस्से हो जाते हैं। यह देखकर वह लड़की बहुत ही चिल्लाने लग जाती है।